हाय गाइस। तो दोस्तों अगर आपको भी एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे आपको स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हैं और आपका उसका साउंड जो है बहुत ही बिल्कुल धीरे से आ रहा है, तो इसके लिए बस आपको कुछ भी नहीं करना है। आपको चल जाना है सेटिंग पर। आपको सेटिंग पे जाके ऐप पे क्लिक कर लो। ऐप पे क्लिक करने के बाद मैनेज ऐप्स को क्लिक कर लो। उसके बाद यहाँ से आप फाइंड कर लो जो भी आप रिकॉर्डिंग, जैसे मैं यहाँ पे एक्स रिकॉर्डर तो आ चुका है। कुछ इस तरीके से यहाँ पे जाओ और यहाँ से क्लियर डाटा पे जो है ना, बस वहाँ पे क्लिक करो और यहाँ से क्लियर कैच कर लो और करके ओके पे क्लिक करके बाद एक बार आप रीबूट मार लो। उसके बाद तो दोस्तों आपका जो भी रिकॉर्डर होगा है ना, आपका जो साउंड प्रॉब्लम आ रहा है ना, वो बहुत ईजी से सॉल्व हो जाएगा। तो ट्रिक्स आपको पसंद आए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू के बेल आइकन को दबा लें और आने वाली वीडियो की अपडेट आपको जल्द से मिले। इसके लिए टेक केयर।